हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। स्वागत है आप सबका फार्मा मेडिसिन पर। आज आपके सामने स्क्रीन पर दिख रही है एस्कोरिल डी कप सिरप। इस सिरप के बारे में हम जानेंगे, इसके अंदर जो कंटेंट हैं उनके बारे में बात करने वाले हैं। हर एक कंटेंट के बारे में अलग से हम बताएंगे आपको कि यह कंटेंट क्या काम करता है, ये इंग्रेडिएंट किस काम में करता है। जो एस्कोरिल डी कप सिरप है ये हमें डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं खांसी के समय। जब हमें खांसी चलती है उस समय हमें डॉक्टर एस्कोरिल डी कप सिरप प्रेस्क्राइब करते हैं। तो इसके अंदर बात कर लेते हैं, इसकी एमआरपी जो है उसके बारे में बात कर लेते हैं। इसकी एमआरपी जो है 130 रुपये इसकी मार्केट में प्राइस है। ऊपर नीचे कभी हो सकती है, 135 हो सकती है, 130 हो सकती है, वो कोई बड़ा इशू नहीं है। तो इसके अंदर जो रहता है पहला इंग्रेडिएंट, इसके अंदर रहता है डेक्स्ट्रोमेथार्फोन जो रहता है 10 mg में, और सेकंड इसके अंदर रहता है फेनिलेफ्रिन, वो रहता है 5 mg में मिलीग्राम में, और थर्ड नंबर है जो है क्लोरोफेनिरामाइन, वो इसके अंदर रहता है 2 मिलीग्राम में। ये तीन कंटेंट इसके अंदर रहते हैं जो कि हमारे कफ में बहुत अच्छा वर्क करते हैं। तो जो डेक्स्ट्रोमेथार्फोन है वो क्या काम करता है उसके बारे में हम जान लेते हैं। ये जो है ये हमारे जो ब्रेन है उस तक जो संकेत जाते हैं हमारे खांसी के लिए, जो सेल्स पहुंचाती हैं, उन सेल्स को डीएक्टिवेट करने का काम करता है, जिससे हमें काफ़ी आराम मिलता है खांसी में। वो फेनिलेफ्रिन जो है 5 mg में इसके अंदर है, वह हमें करता है, नाक बंद हो गई हो आपकी, जब नाक बंद हो जाती है हमारी खांसी के कारण, कभी कभी हमें जुकाम भी रहता है, उस टाइम पे फेनिलेफ्रिन नाक को खोलने का काम करता है। वो क्लोरोफेनिरामाइन 2 मिलीग्राम में इसके अंदर अवेलेबल है। वो काम करता है जब हमारी जुकाम के कारण नाक बह रही हो या फिर नाक बंद भी हो गई हो तो भी ये करता है। ये एंटी एलर्जिक है, या आँखों से पानी आ रहा है, नाक से पानी बह रहा हो, या हमें गले में अजीब सा लग रहा हो, कांटे जैसा लग रहा हो, उस कंडीशन में क्लोरोफेनिरामाइन अपना वर्क दिखाता है और आपको रिलीफ करता है उस कंडीशन से बाहर निकालने के लिए। आप इसके डोज के बारे में बात कर लेते हैं, क्या डोज रहती हैं इसकी। तो इसकी डोज हैं, बड़े व्यक्तियों के लिए है, एडल्ट लोगों के लिए इसके 10 ml सुबह और 10 ml शाम को आप ले सकते हैं। आपको इसे लेने के बाद पानी नहीं पीना है, ताकि आपके ये गले के संपर्क में ज़्यादा देर रहे और आपको जल्दी से जल्दी आराम मिल सके। यदि किसी को ज़्यादा दिक्कत प्रॉब्लम हो तो वह इसे 3 बार भी ले सकता है, सुबह, दोपहर और शाम 10 ml। और इन्हें छोटों बच्चों में यूज़ करना है आपको, तो इसे आप 2.5 ml से 5 ml कर सकते हैं। 5 साल से 10 साल तक के व्यक्ति के लिए 2.5 ml से 5 ml। छोटे बच्चों में आप इसे यूज़ नहीं करना है। प्रेग्नेंट लेडी इसे यूज़ कर सकते हैं, पर डॉक्टर की सलाह आपको लेना है। इसे कोई साइड इफ़ेक्ट देखे नहीं गए हैं। जो महिलाएं दूध पिलाती हैं वे इसे ले सकते हैं, उन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं है। वो जो व्यक्ति अल्कोहल का यूज़ करते हैं, अल्कोहल का यूज़ करने वाले व्यक्ति इसे संभल कर लें। इसके साइड इफ़ेक्ट की बात कर लेते हैं। क्या साइड इफ़ेक्ट है, तो मितली आना या कॉन्स्टिपेशन होना या भूख कम लगना, ये सब साइड इफ़ेक्ट इसके देखे गए हैं। तो आप जब भी लें अपने डॉक्टर की सलाह अनुसार लें। धन्यवाद।